Hello student, here we start our chapter 5, our Casuarina tree from your class 12th special English. In this chapter, this poem, our Casuarina tree, is written by Toru Dutt, which describe her intense love for nature. Here we find a beautiful description of nature and her love for Casuarina tree. He was a famous Indian, she was a famous Indian poet and author of English and French. Early in her childhood, she traveled abroad. She was educated in France and England. As you know, that he write, he wrote a beautiful poem. There is this line of poem. So we see like a huge python winding round and round. एक ह्यूज पाइथन के समान, एक बड़े अजगर के समान वाइंडिंग यानी चारों ओर से घेरे हुए है द रग्ड ट्रंक इंटेंट डीप विथ स्कार्स, और एक खुरदुरी रग्ड यानी रफली जो ट्रंक होती है, जो सूंड होती है, उस प्रकार से रफली जो है उसकी आसपास की पूरा का पूरा जो घेरा है वो बन गया है और इंटेंट डीप बन गए हैं उसके स्कार्स, यानी बहुत सारे स्कार्स भी उसके तने पर, उस सुंदर कैजुराइना पेड़ के तने पर अब वह बड़े बड़े खुरदुरे भद्दे जो छाल पर गहरे निशान अब बन गए हैं। और अप टू इट्स वेरी समिट नियर द स्टार अ क्रीपर क्लाइम, और एक क्रीपर जो क्लाइम कर रही है, एक बेल अजगर के समान उस पेड़ पर लिपटी हुई है और जो लगभग अब स्टार यानी तारों के साथ मिलती हुई या तारों से बात करती हुई दिखाई दे रही है। इन हुज एम्ब्रेस्ड बाउंड, और वो बेल एम्ब्रेस करे हुए चारों ओर से लिपटे हुए है उस पेड़ के तने के चारों ओर। नो अदर ट्री कुड लिव, और इस प्रकार से अगर किसी और पेड़ पर कोई बेल लिपटी हुई होती तो शायद कोई पेड़ दूसरा जीवित नहीं रह पाता। बट गैलेंटली द जेंट वियर द स्कार्फ एंड फ्लावर वर हंग, परंतु बहादुरी से ये पेड़, बड़ा जेंट आकृति का बड़ा सा पेड़, ऐसा लग रहा है उस बेल को जैसे कि उसने स्कार्फ के जैसे पहना हुआ है, और उस बेल पर बहुत सुंदर फ्लावर्स आर हंग, बहुत खूबसूरत बेल के चारों ओर फूल लगे हुए हैं इन क्रिम्सन क्लस्टर, क्रिम्सन क्लस्टर रंग में, लाल भूरे रंग में, ऑल द बो अमोंग, उसकी चारों ओर बेल की चोटी तक वह बेल जो लिपटी हुई है उसके साथ लगे हुए वो फ्लावर हैं। वेयर ऑन ऑल डे आर गैदर्ड बर्ड एंड बी, और उस पेड़ की खूबसूरती को बार बार बयान करते हुए कवियत्री कहती हैं कि ऑल डे पूरे दिन बर्ड और बीस उस पेड़ के चारों ओर मंडराते रहते थे, इकट्ठे थे। एंड ऑफन एट नाइट द गार्डन ओवरफ्लो, और रात को भी समय ऐसा लगता था जैसे चारों ओर इस पेड़ के अभी भी गार्डन ओवरफ्लो हो रहा है, यानी चारों ओर अभी भी गार्डन में सभी पक्षी उसके आसपास घूम रहे हैं। विथ वन स्वीट सॉन्ग दैट सीम्स टू हैव नो क्लोज, एक मधुर ध्वनि की आवाज उस पेड़ के अंदर से आती है जिसका टू हैव नो क्लोज, जिसका कोई अंत नहीं है। सन डार्कलिंग फ्रॉम अवर ट्री, पेड़ पर ऐसा लगता है कि अंधेरा अब हो गया है, सूर्यास्त हो गया है, लेकिन अभी भी मधुर संगीत उस पेड़ की ओर से आ रहा है। वाइल्ड मैन रिपोज, जब व्यक्ति सो रहे होते हैं तब भी उस पेड़ पर आसपास अंधेरे में बहुत सारे बीज और इंसेक्ट गाना गाते हुए मंडराते रहते हैं। When first my casement is wide open though, at dawn my eyes delighted on it rest, जब सबसे पहले सवेरे उठकर मैं अपनी खिड़की केसमेंट यानी मैं अपनी जब खिड़की खोलती हूँ ओपन दो उसकी ओर, एट डाउन
सूर्योदय के समय माई आईज डिलाइटेड, मेरी आंखें आनंद से भर जाती हैं। ऑन इट रेस्ट, आराम से मेरी आंखें बहुत ज़्यादा आरामदायक स्थिति में आ जाती हैं। समटाइम मोस्ट इन विंटर, और अधिकतर ठंड के समय, जाड़ों के समय। ऑन इट क्रेस्ट, उसके क्रेस्ट पर, उस वृक्ष के क्रेस्ट पर यानी सबसे ऊंची चोटी पर, अ ग्रे बैबून सिट, एक ग्रे बैबून आकर बैठ जाता है। स्टैचू लाइक अलोन, और स्टैचू के समान यानी मूर्ति के समान एक बड़ा सा ग्रे बैबून आकर बैठ जाता है, और वह बैबून ऐसा लगता है जैसे कि स्टैचू हो कोई। वॉचिंग द सनराइज, और वो बैबून सवेरे सवेरे आकर ऊपर सबसे ऊंची चोटी पर बैठता है। वॉचिंग द सनराइज, और सूर्योदय को, सूर्य की किरणों को वॉच कर रहा है, देख रहा है। वाइल ऑन लोअर वो, और उसकी नीचे वाली जो शाखाएं हैं उस पेड़ की, हिज पनी ऑफ स्प्रिंग लीप अबाउट एंड प्ले, और उसके जो पनी ऑफ स्प्रिंग्स हैं यानी जो छोटे उसके बच्चे हैं, वो नीचे शाखाओं पर उछल कूद मचा रहे हैं। एंड फार एंड नियर कोकिलास हेल द डे, और पूरे दिन दूर दूर तक कोयलों का मधुर संगीत हमें सुनाई देता था। एंड टू देयर पास्चर वेंट ओवर स्लीपी काउस, और चारागाह में पेड़ की छाया में चारों ओर गायें उनके ऊँगती हुई, स्लीपी यानी ऊँगती हुई गायें घूमती हैं, वहीं बैठी हुई रहती हैं। एंड इन द शेडो ऑन द ब्रॉड टैंक कास्ट, और उसकी छाया में एक बड़ा सा टैंक है, बड़ा सा पानी का एक फैला हुआ टैंक है। बाय दैट हो ट्री, और उस पेड़ की छाया में सो ब्यूटीफुल एंड वास्ट, बहुत खूबसूरत और फैला हुआ वाटर लिलीज स्प्रिंग, और वाटर लिलीज उसकी छाया में ऐसी कुमुदनी के जो फूल हैं वो लगे हुए हैं। लाइक स्नो एंड मास, जैसे कि मानो बर्फ का छोटा सा सुंदर ढेर लगा हुआ हो। इस प्रकार से कवयित्री बार बार उस वृक्ष की सुंदरता का बयान अपनी पंक्तियों में करती हैं, बट नॉट बिकॉज ऑफ इट इज मैग्निफिकेंस। वो कहती हैं कि इस वृक्ष से मुझे ज्यादा लगाव इस कारण नहीं है, ये मैग्निफिकेंस है यानी बहुत खूबसूरत है, बहुत सुंदर है। डियर इज द केजुराइना टू माई सोल, बट ये जो पेड़ है, ये वृक्ष है, वो मुझे हृदय से, मेरी आत्मा से प्रिय है, मेरी आत्मा से जुड़ा हुआ है। बीनीथ इट वी हैव प्लेड, जब हम बचपन में इसके नीचे खेला करते थे। 2 ईयर में रोल, अब तो वह समय बीत गया है, बहुत पुरानी बात है। ओ स्वीट कंपेनियन लव्ड विद लव इंटेंस, और स्वीट कंपेनियन मेरे साथी, मेरे भाई बहन इसके साथ, इस पेड़ के नीचे मेरे साथ खेला करते थे। लव्ड विद लव इंटेंस, उन्हें मैं बहुत ज्यादा स्नेह किया करती थी। फॉर यूर सेक शैल बी ट्री वी एवर डियर, और उन भाई बहनों की याद में वो कहती हैं फॉर यूर सेक यानी हे भाई बहन, हे मेरे प्रिय सहेलियां और जो मित्रगण हैं, उनके लिए वो कहती हैं कि उनके लिए मैं इस पेड़ को, ट्री बी एवर डियर, ये पेड़ भी आज भी मुझे उनकी याद दिलाता है, इसलिए ये पेड़ भी आज भी मुझे बहुत प्रिय है। ब्लैंट विथ योर इमेज इट शैल अराइज, और जब जब इस पेड़ की ओर मैं देखती हूँ, तुम्हारी इमेजेस को मैं देखती हूँ, इमेजेस को महसूस करती हूँ। इन मेमोरी टिल द हॉट टीयर ब्लाइंड माई आईज, और तुम्हारी याद में, अपने भाई बहनों की याद में वो कहती हैं कि टिल द हॉट टीयर ब्लाइंड माई आईज, और गर्म आंखों से मेरे गर्म आंसू बहने लग जाते हैं। वॉट इज दैट डर लाइक मर्मर दैट आई हियर, और एक डर्ज, एक दुख भरी पीड़ा भरी आवाज इस पेड़ में से मैं मरमर करती हुई सुनती हूँ। लाइक द सी ब्रेकिंग ऑन अ सिंगल बीच, जैसे कि सी जो समुद्र है वह ब्रेक कर रहा हो, लहरों से पत्थरों पर टकरा रहा हो। इट इज द ट्री लेमेंट, वो ट्री का दुख है। एन एरी स्पीच, और दर्द भरी आवाज है। जहाँ मैं दुख में हूँ, ऐसा लगता है मुझे कि ये पेड़ भी मेरे साथ दुख में रो रहा है। दैट हैप्पीली टू द अननोन लैंड में रीच, और उस स्थान पर
जहाँ वो अननोन धरती पर मेरे जानने वाले चले गए हैं। अननोन येट वेल नोन टू द आई ऑफ फेथ। आंखों से मेरे विश्वास करने योग्य तो बात नहीं है। आई हैव हर्ड दैट वेल फार एंड फार अवे। लेकिन मुझसे जुड़े वो लोग बहुत दूर और बहुत दूर मुझसे वो चले गए हैं। इन डिस्टेंट लैंड्स बाय मे अ शेल्टर्ड बे। शायद उन्होंने वहां जाकर डिस्टेंट लैंड पर दूर जाकर किसी प्रकार से अपना छांव वहां बना ली है। When slumbered in his cave the water wraith। और जब केव यानी गुफा की छांव में जब गहन शांति छा जाती है, द वेव्स जेंटली किस द क्लासिक शोर। फ्रांस एंड इटली, फ्रांस और इटली में जब क्लासिक शोर पर वेव जो है जेंटली किनारों को किस करती हैं, बीनीथ द मून, चंद्रमा की रोशनी के मध्य, व्हेन अर्थ ले ट्रांस इन अ ड्रीमलेस स्विंग एंड एवरी टाइम द म्यूजिक रोज। जब धरती पर अत्यंत शांति बनी हुई होती है, चारों ओर शांति छा जाती है, तब एक म्यूजिक रोज होता है। एवरी टाइम बिफोर माई इनर विजन रोज ए फॉर्म सबलाइम। और मेरी अंतर आत्मा की आवाज से एक फॉर्म सबलाइम होता है। फॉर्म एक दुख भरे दर्द की आवाज निकल कर आती है। दाई फॉर्म ओ ट्री एज इन माई हैप्पी प्राइम। और उन दिनों में यह पेड़ ही मेरे मित्रों की याद को बढ़ाता है। मेरे उन अच्छे दिनों की भी याद ये पेड़ मुझे दिलाता है। आई सा दी इन माई ओन लव्ड नेटिव क्लाइम। और ये पेड़ मुझे ऐसा लगता है कि मेरा ये अपना है, मेरा कोई अपना है ये, जो कि मुझे मेरे अपनों की याद दिलाता है। Therefore I fain would consecrate a lay। Therefore इसलिए I fain मैं खुशी में आज कॉन्सिक्रेट करती हूँ। ले ले मीन्स अ लिरिक, एक लिरिक यानी कुछ शब्दों को पिरोकर मैं आज इसको अर्पित करती हूँ। अनटू दाई ऑनर, इस पेड़ के ऑनर में, इस पेड़ के सम्मान में। ट्री बिलोवेड ऑफ दोस्त, यह पेड़ मेरे को वैसा ही प्रिय है जैसे कि वो लोग थे। हु नाउ इज ब्लेस्ड स्लीप फॉर ए रिपोज। और वो आज ब्लेस्ड स्लीप में है, गहरी शांति में वो जाकर सो गए हैं। अनंत शांति में जो लोग सो गए हैं। डियरर देन लाइफ टू मी, और वो मेरे से, मेरे जीवन से ज्यादा प्यारे थे वो मुझे। वर्दे वो लोग में दो बी नंबर्ड व्हेन माय डेज आर डन। और वो दिन जब गिना जाएगा, ये पेड़ तब याद किया जाएगा जब माय डेज आर डन, जब मेरे दिन भी पूरे हो जाएंगे, यानी मैं भी इस दुनिया से जब चली जाऊंगी। विथ डेथलेस ट्री लाइक दोस इन बोरवेडेल। बोरवेडेल में जिस प्रकार से ट्रीज को याद किया जाता है, ऐसे ही इस कैजुराइना ट्री को डेथलेस ट्री के रूप में, अमर पेड़ के रूप में याद किया जाएगा। क्योंकि मैं इन शब्दों में इस पेड़ की, वृक्ष के बारे में लिख रही हूँ, एक लिरिक्स बना रही हूँ इस पेड़ पर। तो ये पेड़ एक डेथलेस ट्री के रूप में अमर हो जाएगा। क्योंकि ये मुझे बहुत ज़्यादा प्रेम मैं इस पेड़ से करती हूँ, क्योंकि इससे मेरे अपनों की यादें जुड़ी हुई हैं। कवियत्री कहती हैं, अंडर हुज अवेफुल ब्रांच लिंगर्ड पेल, फियर ट्रेम्बलिंग होप डेथ एंड स्केलेटन। ये पेड़ उन सब यादों से, फियर डर, भय, आशा, निराशा, मृत्यु और स्केलेटन एंड टाइम एंड शेडो से बहुत आगे चला जाएगा। दो वीक द वर्स, हो सकता है मेरे वीक हो, मेरे वर्स यानी मेरी लिखने की जो पंक्तियां हैं वो थोड़ी सी कमजोर हों। दैट वुड दाई ब्यूटी फेन, लेकिन इसके कारण मेरी जो ब्यूटी है, मेरे लिखने की जो खुशी है, मेरे लिखने की जो क्षमता है वो कम नहीं होगी। ओ फेन रिहर्स, और मैं खुशी से इस पेड़ को प्रेम इसी प्रकार से, बिलोवर्ड ये मेरा पेड़ मेरे लिए बना रहेगा और मेरा प्रेम इसके लिए हमेशा डिफेंड करेगा। मेरा प्रेम इस पेड़ को फ्रॉम ओबिलियन कर्स से, ओबिलियन कर्स मीन्स भूलाए जाने वाला वो श्राप, जब लोग किसी भी दुनिया में किसी भी अच्छी चीज को भूल जाते हैं, तो उससे मैं इस वृक्ष को बचा लूंगी
और मैं इस प्रकार से एक कॉन्सेंट्रेट ले करूँगी कि ये हमेशा मेरे प्रेम की याद दिलाएगा और ये पेड़ कैजुलाइना ट्री मेरे शब्दों में के साथ अमर हो जाएगा। थैंक यू।